और यकीन करें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये मैंने दोनों टोटके तकरीबन 3-4 दिन किए होंगे तो मेरी खांसी चली गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? होप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। मुझे एक कमेंट रिसीव हुआ एक सिस्टर का कि आप ही मुझे बहुत लंबी अरसे से खांसी लगी हुई है और इतनी ज़्यादा खांसी है कि जब मैं खांसती हूँ तो मेरा सर भी दर्द करने लगा है अब तो, और मैं बहुत तंग हूँ। मुझे कोई इफ़ेक्टिव टोटका बताएं जिससे मेरी खांसी चली जाए। मैंने बहुत सी मेडिसिन यूज़ करके देख ली है, बहुत कुछ करके देख लिया है, मेरी खांसी नहीं जा रही। तो सिस्टर, आज जो मुझे आज से 2 माह पहले खांसी लगी थी और इतनी शदीद मुझे सवियर किस्म की कफ थी जो किसी मेडिसिन से किसी सिरप से नहीं जा रही थी। एसिफाइल, लंगजोल, तूत स्या, मैंने क्या कुछ नहीं यूज़ किया, लेकिन मेरी खांसी किसी तौर भी नहीं जा रही थी। मैंने 2 ऐसी चीज़ें यूज़ की जो एक तो मुझे खुद पता थी, मैं बच्चों को बताती होती थी ये, तो वो मैंने किया। इससे बच्चों की खांसी जाती है, नमूनिया के लिए भी बहुत अच्छा है। मेरी वीडियो भी पड़ी हुई है, जिन्होंने नहीं देखी जाके देख सकते हैं। एक तो ये मुझे पता था कि इससे चली जाती है खांसी, और एक मुझे किसी ने टोटका बताया था पुटकंडा का, कि पुटकंडे को किस तरीके से आपने तवे पर जला लेना है और उसको जो है आपने किस तरीके से खाना है। वो सब वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, आप उसकी डिटेल वीडियो देख सकते हैं। तो मेरी खांसी को 18 दिन हो गए थे, किसी तरीके से भी नहीं जा रही थी, क्या कुछ नहीं मैंने करके देख लिया। और तब मैंने ये वीडियो भी जब अपने लिए बनाई थी, वीडियो भी मैंने चैनल पर डाली थी और उससे मेरी खांसी ठीक हुई थी। तो आज मैं अपनी इस बहन के लिए ये वीडियो बना रही हूँ ताकि तमाम लोग जिनको बहुत ज़्यादा लगातार आने वाली खांसी है वो ठीक हो सके। और जो है ये इतने ज़्यादा मुझे भी हो गया था कि मेरे इतनी ज़्यादा था, यकीन करें कि मेरा यूरिन भी निकल जाता था, और साथ ही मुझे खांसी इतनी ज़्यादा थी कि मेरा सर दर्द बिल्कुल इतना था कि खांस खांस के मेरा सर दर्द बिल्कुल ऐसे था कि मैं मर जाऊं, मेरा ये वाला हिसाब था, इतनी ज़्यादा मेरे सर दर्द थी। तो मैंने क्या किया था, मैं आपको जल्दी से बताती हूँ। मैंने मैंने बच्चों को बताया हुआ नमूनिया सर्दी खांसी के लिए 12 सिंगी पाउडर, ये आपको डब्बी में भी मिल जाता है, कुश्ता 12 सिंगी इसको कहते हैं। ये आपको अजमल वालों का मिल जाएगा, किसी अच्छे ब्रांड का आप ले सकते हैं, खुला भी मिल जाता है। तो ये मेरे पास जो है ना पड़ा हुआ था। तो यहाँ पर ना मैंने ये इस तरीके से ना एक एक चुटकी छोटी लेकर, बच्चों को तो आपको पता है मैंने वीडियो बनाई हुई है, माचिस की तीली पर देना होता है। तो आप प्लीज़ वीडियो देखे बगैर बच्चों को बिल्कुल मत दीजिएगा, कि बच्चों को एक ख़ास क्वांटिटी में देना होता है। तो आपने अगर वो देना हुआ तो मेरी वीडियो देख कर ही देना, किस तरह देना है उनका एक ख़ास तरीका है। तो ये मैंने ना इस तरह एक एक चुटकी ऐसे पकड़नी इस तरह, और ये बिल्कुल फीका होता है, और ये मैंने ना चाट लेना। मैंने ये 3 दिन चाटा था, और कभी कभी तो मैं इतनी तंग थी कि मैं 2 टाइम भी चाट लेती थी, सुबह और रात को। 3 दिन मैंने ये किया था, और उसके बाद जो है मेरी काफ़ी खांसी कम हो गई थी। जो पुटकंडा था वो फिर बाजी ने मुझे फ़ोन पर बताया, तो मेरे पास पड़ा हुआ था, उसे भी मैंने तवे पर फिर इस तरह से हल्की आग पर जलाया, उसे पीसा, मैंने कंप्लीट उसकी वीडियो बनाई। और उसे भी मैंने जो है वो शहद में भी ले सकते हैं, मैंने ऐसे ही एज़ इट इज़ उसको लेकर एक मोटी चुटकी और ऊपर से पानी पी लिया। वो भी मैंने 2-3 दिन किया, ये भी मैंने 2-3 दिन किया, और यकीन करें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये मैंने दोनों टोटके तक 3-4 दिन किए होंगे और मेरी खांसी चली गई। और मुझे खुद नहीं यकीन आया कि हुआ क्या मेरे साथ, इतनी शदीद खांसी कि मैं रात को भी नहीं सो पाती थी। तो जब मेरी खांसी गई तो मैं खुद बहुत हैरान हुई कि खांसी मेरी चली कैसे गई है। तो ये जो 2 टोटके हैं ये मैंने किए थे। एक 12 सिंगी पाउडर, इसको कुश्ता 12 सिंगी कहते हैं, ये आपको किसी भी पंसारी से मिलेगा, ये आपने ले आना है, इसको आपने एक एक चुटकी 3 दिन खाना है। इसके अलावा पुटकंडा भी आप साथ ही ले आएँ, बहुत सस्ता है, उसको तवे पे कैसे बनाना है मैं वीडियो अटैच कर दूंगी, उसका लिंक, वो भी आप देख कर वो भी कर लें। 3 दिन वो कर लें, 3 दिन ये कर लें, इंशाल्लाह ताला जो खांसी आपकी ख़त्म हो जाएगी। और वो जो जिसको कहते हैं ना हम पंजाबी में कुत्ते वाली खांसी, उस पर यह काम करती है। तो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक और शेयर किया करें। मुझे दे इजाज़त, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज़।